गाइस, वेलकम टू श्वेता's ब्लॉग्स। अभी रात के बज रहे हैं 12। हाँ। और 12 बजे अचानक से मुझे स्टार्ट हो गया हिचकी। तो मैं सोची क्यों ना आप लोगों के इतने सारे रिक्वेस्ट आने की वजह से हमेशा दिमाग में रहता है जब भी हिचकी स्टार्ट हो तो मुझे वीडियो बनाना है। तो मैं बस वीडियो बनाना स्टार्ट की, लेकिन जैसे ही स्टार्ट की बंद हो गया मेरा हिचकी। नहीं हुआ। तो किस बात से हंस रहे थे? बहुत ही ज्यादा। तो ये मम्मी का हिचकी। तो ऐसे मुझे लास्ट टाइम कमेंट में किसी ने पूछा था कि मुझे जब हिचकी होता है मेरे नेक में क्या होता है। तो कहाँ मैंने बोला भी था कि अच्छा मैं ध्यान दूंगी, लेकिन कहाँ मुझे तो कुछ पता नहीं चल रहा है। अब आप ही लोग देखिए और आप ही लोग पता कीजिए। जैसा आप लोगों ने पता किया था कि मैं जब हंसती हूँ तो ज़्यादा हिचकी होता है। तो बस यही। तो हम लोग बहुत हंस रहे थे, तो इसलिए हम लोग का मेरी मम्मा को हिचकी है। मुझे तो आता नहीं है। हाँ, ऐसे हम लोग किस बात पे हंस रहे थे? और इतने जोर से। कितने जोड़ों की हिचकी। हाँ। तो एक्चुअली हम लोग एक टॉपिक में बात कर रहे थे, तो उस टॉपिक में बात करते करते मुझे बहुत हंसी आ गई। जैसे ही मैं हंसना स्टार्ट की मेरा हिचकी भी स्टार्ट हो गया। और मम्मी अभी खुश है, लाल पीली खुश। और बस ऐसे ही बनाने बैठ गई हिचकी वीडियो रात के 12 बजे। और मेरा हालत देख के भी पता चल ही रहा होगा इतनी रात को। चुड़ैल मत बोलो, सच्ची बन जाऊंगी। बन जाओ, मेरा पीछे छोड़ना। तो मैं खा जाऊंगी तो। हम तो और क्या? और अब और नहीं होगा? नहीं होगा। हम्म, पता नहीं। वो पा सही बात है, जिन्होंने मुझे कहा था तो यानी कि वो सही बोले थे कि हिचकी आते हैं। मैं हिचकी के टाइम पे जब हंसी आता है, हंसते हंसते ज़्यादा हिचकी होता है। तो हाँ, सही बात है। तो ऐसे आप लोग ही और मतलब पता करना क्या क्या होता है, क्यों होता है। मतलब मुझे क्वेश्चन मत पूछना। मुझे कुछ पता नहीं है। मुझे सिर्फ पता है कि मुझे हिचकी आता है और हिचकी आने पर आप लोगों के लिए मुझे बनाना है वीडियो, बस। वही ना, नहीं हो। तो अब खत्म। देखिए, आप लोग तो देख नहीं पा रहे हैं समृद्धि मेरे साथ क्या क्या कर रही है। वो कुछ ऐसा ऐसा कर रही है कि मुझे हंसी आ रहा है। देखिएगा उसको। भाग जाएगी। भाग गई। पता नहीं इतने रात को इतने धीरे धीरे बोल रही हूँ तो सुनाई भी दे रहा होगा या नहीं। और जैसे कि अभी तो हो गया बाबा हाइट के 354 नहीं, 5 मिनट तक गया था। हाँ, 5 मिनट। उस दिन पता अच्छा, नहीं पिछले वाले में ज़्यादा हुआ था। लेकिन फिर भी इतने रात को इतने देर तक हिचकी 4 मिनट 11 सेकेंड। बट मुझे हिचकी हो रहा है। बस हो गया, खत्म। खत्म हो गया हिचकी। नहीं, अभी भी हो रहा है अरे बाप रे, हिचकी को नींद नहीं आता है? ना। हिचकी को सोना नींद तो है हिचकी को सोना नहीं है ना। हिचकी अभी एकदम और बताइएगा आप लोग कि कैसा लग रहा है मेरा हिचकी। जोरों से हिचकी, मतलब एकदम कितना जोर से आवाज हो रहा है। मुझे तो कैसा लग रहा है, हंसी आ रहा है।
अच्छा, मैं उस टॉपिक में शुरू की थी बात। हाँ, अगेन टुडे ऑल्सो, मतलब क्रेडिट गोज टू वन एंड ओनली समृद्धि। उसी की वजह से हिचकी स्टार्ट हुआ आज भी। अगर उस टॉपिक में वो बात नहीं छेड़ती और मैं हंसती नहीं तो फिर इतने जोरों से हिचकी होती नहीं। अब ख़त्म। 5 मिनट 35 सेकेंड। बहुत ज़्यादा। अभी भी खत्म नहीं हुआ। तो क्या करें? कुछ नहीं, बट ये अब नहीं होगा, खत्म। होगा। नहीं थोड़ा अधिक। वाह। होगा नहीं होगा। हाँ, अब शायद खत्म। 6 मिनट 8 सेकेंड। तो देख लेते हैं फिर भी। वाह, आज क्या हो गया है? हिचकी को जाग गया है 6 महीने, वो मुकरन हो गया है। नहीं तो वो 6 महीने से कहाँ, मतलब सोया था। बट तब भी उसके लिए 6 घंटे काफी है। ओ अच्छा। तो तो फाइनल, बाप रे बाप, 6 मिनट 40 सेकेंड। अभी भी हिचकी हो रहा है। पता नहीं और होगा या नहीं, देखते हैं थोड़ा सा। खत्म हो गया शायद ना। नहीं भी हो सकता है खत्म। अच्छा जो भी है, तो शायद और नहीं होगा। तो फाइनली हिचकी से मिला मुझे राहत, और हिचकी आया तो हिचकी को थैंक्स कि मैं वीडियो बना पाई आप लोगों के लिए। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना आप लोगों को कैसा लगा, और अगर किसी को कुछ क्वेरी है तो आप ही लोग ध्यान देना कि क्या पता मेरा नहीं खिलता है, क्या होता है क्या नहीं होता है। मुझे कुछ समझ में नहीं आता है और ना ही आज भी समझ में आया, तो आप ही लोग मार्क करना, आप ही लोग मुझे बताना। ओके गाइस, तो हैव ए नाइस डे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। टाटा बाय बाय, गुड नाइट।